बर्ड्स के बारे में 5 अमेजिंग फैक्ट्स जो आपने कभी नहीं सुने होंगे। फर्स्ट, हमिंग बर्ड पीछे उड़ने वाली अकेली चिड़िया है। ये छोटी सी चिड़िया सिर्फ आगे ही नहीं, पीछे भी उड़ सकती है। सेकंड, क्या आपको पता है कौवे इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि वो इंसान के चेहरे याद रख सकते हैं। थर्ड, पेंगुइन्स उड़ नहीं सकते लेकिन तीर की तरह तैरते हैं। पेंगुइन्स का बॉडी स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि वो एक्सेलेंट स्विमर्स होते हैं, लेकिन फ्लाइंग के लिए उनका वजन और विंग स्ट्रक्चर काफी नहीं है। फोर्थ, आउल्स अपनी आंखों को घुमा नहीं सकते, इस वजह से वो अपना सर 270 डिग्री तक घुमाते हैं ताकि आसपास सब देख सकें। फिफ्थ, लायर बर्ड किसी भी साउंड की परफेक्ट कॉपी कर सकता है। ऑस्ट्रेलिया का ये बर्ड कैमरा शटर, चेन सॉ और दूसरी बर्ड्स की आवाजों को बिल्कुल असली जैसे इमिटेट कर सकता है।